तो सागर, हाँ। 4 साल पहले तेरा एक वीडियो देखे थे जिसमें तूने 5 अंडा खाया था 37 सेकंड में। तो अभी मेरे को लगता है कि उसका जोरदार प्रैक्टिस हो ही गया होगा। तो इधर 5 अंडा रखा है, ठीक है, और खा सकता है बट 5 तेरे को दे रहे। देखते कि तू कितना सेकंड में खा सकता है अब। ठीक है, 3 2 2 1 स्टार्ट स्टार्ट। आराम से आराम से आराम से आराम से। बस 12 सेकंड हो गया, बहुत ज्यादा फास्ट है।